दोस्तों हमारे पास ये आज ओरिएंट की एलईडी आई है और इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें साउंड प्रॉब्लम है। मैं इसमें पावर लगा के आपको दिखाता हूँ। इसमें डिस्प्ले आ रहा है लेकिन साउंड प्रॉब्लम है। ये मैं इसको पावर लगा रहा हूँ तो पावर लगाते ही ये देखें रेड इंडिकेटर इसका ऑन हो चुका है और ये पावर बटन से मैं इसको ऑन करता हूँ। ये देखें ऑन हो गया और ये देखें इसकी बैकलाइट्स ऑन हो चुकी हैं और ये देखें डिस्प्ले इसका आ चुका है। ठीक है, ओरिएंट की एलईडी है लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा। तो इसमें प्रॉब्लम जो है वो ऊपर से ही दिखाई दे रही है। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये यहाँ से स्पार्क हुआ हुआ है, ये साथ ही इसका साउंड आईसी लगा हुआ है। तो ये इसका कैपेसिटर यहाँ से स्पार्क हुआ हुआ है। तो इसको मैं यहाँ से क्लीन और साफ़ करके यहाँ कैपेसिटर दूसरा लगाऊंगा और फिर देखूंगा कि इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं। और अगर उसके बाद भी साउंड नहीं आता तो इसका ये आईसी चेक करेंगे। यहाँ पर ये गर्म नहीं हो रहा। तो अगर इसका साउंड आईसी चेंज करना पड़ा तो इसमें हम साउंड आईसी का जो मॉड्यूल होता है वो लगाएंगे और इसको फाइनल करेंगे। तो दोस्तों इसको फाइनल जो है मैं वो दूसरी वीडियो में बना के आपको दिखाऊंगा। अभी तक सिर्फ इतना ही है कि इसमें साउंड प्रॉब्लम है और ये कैपेसिटर लगा हुआ है जो स्पार्क हुआ है, इस वजह से साउंड नहीं आ रहा।